अस्सलामुअलैकुम हमारे प्यारे नाज़रीन, वेलकम टू ZH कुक हाउस। तो आप बनाइए चिकन मलाई बोटी, होटल जैसा टेस्ट अब अपने हाथों से। यकीन जानिए इसे बनाना बहुत ही आसान। बस इसकी मेजर टिप ये है कि आपने चिकन जो सा लेना है वो थाई बोनलेस लेना है, यानी लेग वाला हिस्सा। ओनली बोनलेस बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना। तो सबसे पहले इसकी सफाई के लिए आपने 1 कप सिरका, 2 चम्मच नमक और 2.5 कप इसमें पानी डालकर इसे 30 मिनट के लिए भिगो कर रख देना है। बाद में इसे खुले पानी से अच्छी तरह वॉश कर लेना है। और अब हम एक अलहदा बर्तन में मैरिनेशन के लिए की तैयारी करते हैं, जिसके लिए हमें 2 कप गाढ़ा दही, हाफ़ किलो क्रीम या फ्रेश दूध की मलाई भी यूज़ कर सकते हैं। 3 चम्मच लहसुन का पेस्ट इस्तेमाल करना है, इसमें अदरक का पेस्ट इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना। 4 चम्मच हरी मिर्च का पेस्ट, 3 चम्मच खुश्क धनिए का पाउडर, 2 चम्मच ज़ीरा पाउडर, 1 चम्मच काली मिर्च का पाउडर, 3 चम्मच नमक, 3 चम्मच वाइट पेपर पाउडर, 3 चम्मच चिकन पाउडर, 1 कप ऑयल और हाफ़ चम्मच अजवाइन डालकर इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। हमारी मैरिनेशन के लिए अज्जा मुकम्मल हो गए हैं। इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर तैयारी कर लें और इसमें अगर इसे तकरीबन ओवरनाइट के लिए छोड़ दें तो ये आपके लिए बेहतरीन रिज़ल्ट मुहैया करेगा। और इसके साथ आपसे एक रिक्वेस्ट, अगर आप मुनासिब समझें तो हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, तो आपकी मेहरबानी होगी। अब माशाल्लाह देख सकते हैं कि आप इन्हें अच्छी तरह से भुनाई कर लें और भुनाई करने के बाद हमारी चिकन मलाई बोटी रेडी हो चुकी है। इसे जल्दी से अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और इस सर्दी के मौसम में मलाई बोटी का मज़ा लें। शुक्रिया, मेहरबानी।